तो हेलो गाइस, वेलकम टू अमेजिंग एक्सपेरिमेंट एंड फैक्ट्स चैनल। तो गाइस आज हम लोग देखेंगे इस वाटर हीटर को हम लोग पूरा मतलब पूरे गर्म करके इसे पूरे लाल कर देंगे। फिर देखेंगे हम इसे एक पेज लेंगे और इसे पेज इस पे ऊपर रख के देखेंगे इस पे पेज पे आग लगता है या नहीं। और ऐसे ही कुछ कुछ हम लोग चीज सब लेंगे और इस पे देखेंगे आग लगता है कि नहीं। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस हम इसे चलिए गरम कर लेते हैं। तो हमने इसमें लाइन दे दिया है, तो अब ये थोड़ी देर में गरम हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं। तो गाइस हमने ये पेज ले लिया है, तो चलिए देखते हैं आग लगता है कि नहीं। ये देखिए, ये देख सकते हैं गाइस इसमें आग लग चुका है। फिर देखिए यहाँ बीच में लगा है, ये देखिए गाइस यहाँ कितने अच्छे से आग लग चुका है इस पेज में। तो गाइस ये देख सकते हैं वाटर हीटर को। तो चलिए हम इस बार एक कपड़े के साथ ट्राई करते हैं। तो गाइस हमने कपड़ा ले लिया, चलिए इस पे देखते हैं। ओ गाइस ये देख सकते हैं ये थोड़ा कपड़ा बरक रहा है लेकिन आग नहीं लग रहा है। तो गाइस हमने देखा इस तो गाइस आज की वीडियो में इतना ही। सिर्फ प्लीज़ आप हमारे वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। ये देखिए कागज़ में तो ये बहुत ही बुरी तरीके से आग लगा देता है। तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।